हे गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे हैं। ठीक है, तो एक्चुअली मुझे चाहिए था एक वॉलेट। बोलते हैं ना दोस्ती में नो थैंक्स नो सॉरी। सो ऐसे मेरे साथ कुछ किस्सा हुआ है। मुझे चाहिए था एक्चुअली एक वॉलेट। जो पुराना वाला मेरा वॉलेट था वो एक्चुअली ख़राब हो गया था, तो मैं प्लान कर रहा था एक नया वॉलेट लेने के लिए। तो मुझे मेरे ही किसी एक ख़ास मित्र की तरफ से, महिला मित्र की तरफ से मुझे एक गिफ्ट मिला है। चलो मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। काफ़ी मतलब 2-3 साल हो गए मैं यूट्यूब में नहीं हूँ, तो अभी से मैं फिर से स्टार्ट कर रहा हूँ यूट्यूब। कुछ प्रॉब्लम्स हो गए थे मेरे, तो मिलते हैं अनबॉक्सिंग वीडियो पे। मैं दिखाता हूँ आपको अनबॉक्स करके कैसा है। नाइस, आई लाइक इट। जेन्युइन लेदर, रेमन ब्रांड का।